इसके लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम चिकन ले लिए हैं और हमने 4 से बड़ी प्याज ली है जिसको हमने इस तरह से काट लिया है। 2 मीडियम साइज़ हमने टोमेटो लिया यानी कि 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। गार्लिक हमने इसको इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। जिंजर या गार्लिक यानी लहसुन, जिंजर को हमने इस तरह से काट लिया है यानी कि अदरक, इसको बारीक बारीक काट लें। हरा धनिया, ग्रीन चिल्ली, 6 से 7 हमने हरी मिर्चें ली है। गरम मसाला 1 टीस्पून, हल्दी पाउडर 1/2 टीस्पून और हमने यहाँ पर दही लिए 2 टीस्पून और नमक हम जायके के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे। और हमने यहाँ पर गरम मसाला लिए, काली मिर्च 4 से 5 लौंग लिए, 2 बड़ी इलायची, 2 तेज़पत्ता, 2 हरी इलायची और 2 से 3 टुकड़े दालचीनी और थोड़ा सा ज़ीरा और 1 टीस्पून हमने रेड चिल्ली पाउडर यानी कि 1 चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है। देखिए अब हमने यहाँ पर एक बर्तन लिया है, इसमें हम 1.5 टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। अब तेल को गरम होने देंगे। तेल जब हमारा गरम हो जाए, फ्लेम हमारी हाई पर है। जब तेल हमारा गरम हो जाए ठीक है, हम अभी इसमें 2 तेज़ पत्ता डालेंगे और बाकी के हमने जो अक्खे मसाले लिए थे गरम मसाले वो डाल देंगे। काली मिर्च, ज़ीरा, लौंग, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, इसको हल्का सा हम गोल्डन ब्राउन करेंगे। फिर हम इसके अंदर हमारी कटी हुई प्याज डालेंगे। प्याज को हमें अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन करना है। जब प्याज हमारी थोड़ी सी लाल हो जाए तो हम उसमें दो से 3 मिनट तक हम इसको प्याज को अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कर लें। देखिए प्याज हमारी अच्छी गल गई है। अब हम इसमें चिकन डालेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स करिए। चिकन को हमको हल्का सा लाल करना है चिकन को। चिकन को हम तेल में अच्छी तरह से फ्राई करेंगे।
इसके अंदर सारे मसाले जो हमने लिए थे, हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन, टमाटर, हल्दी, धनिया, खट्टी मिर्ची और दही, ये सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके इसको दम पे कर ले कम से कम 5 से 10 मिनट के लिए, ताकि चिकन हमारा अच्छी तरह से गल जाए और मसाला भी हमारा भून जाए और चिकनाई जब आने लगे तो हमारा चिकन दो प्याज़ा तैयार है। देखिए हमारा दो प्याज़ा तैयार हो गया है, मसाला भी अच्छी तरह से भून गया है, चिकन भी गल गया है। देखिए हमारा दो प्याज़ा तैयार हो गया है, चिकन दो प्याज़ा। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे चावल या रोटी से। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत अच्छी बनती है। थैंक्स टू वॉच माई वीडियो।